हेलो गाइस, आज जा रहे हैं एक फुदफुदी पकड़े हैं। फुदफुदी को जा आपको दिखाते हैं। फुदफुदी पकड़े हैं गाइस, बहुत अच्छा फुदफुदी है गाइस। दिखाते हैं, वो हल्का हल्का बोल भी रहा है। आप लोगों को दिखाते हैं, मैं दोनों भाई पकड़ा हुआ है उस फुदफुदी को। आपको दिखाते हैं क्या पकड़ा हूँ गाइस, दिखाते हैं। बहुत अच्छा फुदफुदी है गाइस, दिखाते हैं। बोल भी थोड़ा बोल भी रहा है, घुसला वहाँ पर उस जगह पर रखेंगे गाइस। उस जगह पर रख कर आप फिर उस रख देंगे तो लग रहा है मुझे अंडा देने वाला है गाइस। इसलिए मैं शुरू करता हूँ, आपको दिखाते हैं कौन फुदफुदी है गाइस। तो थोड़ा बोल भी रहा है गाइस, दिखाते हैं गाइस। शुरू करते सुना सो इधर इसके पास हाथ में फुदफुदी है गाइस, वो कितनी है गाइस, देख सकते हैं गाइस कितनी है, बहुत ब्यूटीफुल है गाइस। गाइस देख कैसे बोल रहा है, इसे हम लिख देंगे गाइस। गाइस उड़ गया, भाग गया इधर। इस आम में मुझे हल्का पकड़ा सकता है, उड़ गया गाइस। कश्मीरा भाई देख लिया कहाँ गया भाई, बहुत के चलाक है गाइस, कुछ भी हाल पर खोजे के रहता है गाइस। ये 2 दांत छोड़ चुका है गाइस। कदर छोड़ रहे गाइस, 2 दांत छोड़ दिया। कितना अच्छा मौका था गाइस, ये आपको देख सकते हैं गाइस, कितना अच्छा मौका था, छोड़ दिया। बहुत अच्छा मौका था गाइस, उस पे था गाइस, इस पे लगा, मुझे लगा इस पे चला गया। मुझे देखते हैं गाइस कहाँ चला गया गाइस, मुझे लग रहा है गाइस कहाँ चला गया गाइस। आप लोगों को दिखाने रहा थे तभी भी चला गया गाइस, मुझे लगा कब चला गया गाइस, मिल ही नहीं रहा कहाँ चला गया गाइस। तो कुछ बोल रहा है, मतलब क्या इधर ही आया था गाइस। इधर खोजते हैं जो थोड़ा रोक कर गाइस। अभी सुंदर अभी आया लेकिन चल इधर गाइस। ये भाग गया गाइस, वहाँ चला गया वो गाइस, कितना पड़ गया गाइस। गाइस बहुत ऊपर उड़ गया गाइस, उधर गया, देख सकते हैं उधर चला गया है गाइस, कुछ पता नहीं चल रहा गाइस। बहुत तेज उड़ रहा है गाइस, कहाँ चला गया से, बहुत उधर चला गया गाइस, कहूँ छुप गया गाइस। कितना अच्छा से पकड़े थे, वो भी नहीं हो चुका गाइस। कहाँ चला गया कुछ पता ही नहीं चला गाइस, कहाँ चला। बहुत अच्छा गाइस, मैं भाई देख लिया हबे हबे ढल हबे न किंची पर हबे जे हबे। हां गाइस, आप जा रहे हैं वहां पर, वहां चलते हैं गाइस। एक डंडा ले लो सन्नी, डंडा ले लो, सब पकड़ करेंगे गाइस और सबको दिखा करेंगे गाइस। चलते हैं उस पे गाइस, सब चलते हैं डंडा लेकर उसे मारने, मतलब पकड़ने के लिए गाइस, मारने के लिए जा रहे हैं, उसे पकड़ने के लिए। कहाँ है पता नहीं गाइस, गाइस वहाँ चला गया गाइस, उड़ने लगा है गाइस। मैं देख लिया कहाँ गया, चलते हैं उसे देखते हैं। चल डंडे पकड़ गाइस, उस पे चला गया, हम इस पे गया, दिखाते हैं। बहुत चालाक हूँ देखने गाइस, बहुत खतरनाक फुदफुदी है, पकड़ा नहीं रहा गाइस। यहाँ बहुत जंगल भी है गाइस, आप देखते कितना जंगल है, बस कहाँ चला गया कुछ पता नहीं चला। मुझे नहीं लग रहा है पकड़ा सकता है गाइस, बहुत जंगल भी है, जिससे डर भी लग रहा है। थोड़ा आगे चलते हैं गाइस, देखते हैं गाइस थोड़ा। गाइस पहला वीडियो में इसी में गिर चुका था गाइस, फिर भी इसी में गिर चुका है गाइस। बार बार मुझे यहीं पर क्यों गिरता है शराब जानवर पक्षी सब भी यहीं में गिरता है, देख सकते हैं गाइस कैसे बोल रहा है गाइस, बार बार इसी में गिरता है गाइस। मुझे नहीं लग रहा बच सकता है गाइस, ऊपर से सीधे नीचा गिर गया गाइस। यहाँ क्या हो रहा है, बार बार नीचे ही गिरता है गाइस, इसी में मैं समझ नहीं रहा है। किसी आप लगा मुझे मर जाएगा गाइस, पानी में जखनी गिरा उखनी बुझा मर गया गाइस। जैसे जूम कर दिखाते हैं गाइस, देखते हैं गाइस बाहर पानी में क्यों गिरता है मुझे नहीं पता चलता है गाइस। आप देखते हैं गाइस बाहर पानी में क्यों गिरता है, मुझे वही नहीं पता है गाइस। बाहर पानी में गिर कर मुझे टेंशन दे देता है गाइस। देखते हैं गाइस, मैं पहले इससे
एक पक्षी को मैं निकाला था गाइस, इससे आपको दिखाए हुए अगला वीडियो में। इस चीज़ में पक्षी को निकाले थे, नहीं बोतल से निकाले थे वो, तो अभी मुझे नहीं लग रहा है बच सकता है गाइस। देखते हैं इसे निकाल कर बचता है गाइस। इसी से निकाले थे एक और पक्षी से। यही में गिरा था, ये में नहीं गिरा था, ये में गिरा था गाइस। बार बार यही में गिरता है सारा पक्षी जानवर गाइस। में क्या हो गया है, बस इस पे से यहाँ गिर जाता है गाइस, कुछ समझ नहीं आ रहा है कैसे निकालेंगे इसके हम गाइस, कुछ पता नहीं है। अब वीडियो थोड़ा रोक कर इसको निकालते हैं गाइस बाहर। अब चलते हैं गाइस, आपको दिखाते हैं गाइस। देखने में भाया प्रयास कर रहा है सिलिकॉन आ गया गाइस। ए गाइस कितना अच्छा आ गया था, इसने बर्बाद कर दिया गाइस। सोमनाथ मेरा भाई ने बर्बाद कर, ऐसे निकाले गाइस। कितना अच्छा ही पकड़ आ गया था, उस तो इतना ऊपर चुका गाइस। निकाल बाहर निकाल मेरे गाइस, मैं रुक भी नहीं सकता हूँ गाइस, लेकिन बहुत गहरा पानी मुझे लग रहा है। घास सा थोड़ा आगे उससे तैर रहा है, मुझे नहीं लग रहा है बहुत गहरा पानी। पक्षी थोड़ा हल्का है इसलिए नहीं उतना पड़ गया है, डर भी ये आ जाता है, लेकिन आ गया गाइस, आ गया। गाइस बार बर्बाद कर देता है सोमरा सोमनाथ खेल। ऊपर आ नहीं रहता है, बर्बाद कर देता है गाइस। आप लोग देख सकते हैं कैसे निकल रहा है, देख सकते हैं गाइस। ये बाहर कभी भी निकल नहीं रहा है। आ गया, अंदर आ गया गाइस, अंदर है। फिर क्या गिर जाएगा गाइस, बाबा नीचे गिरता है जो गाइस पर आ गया। रिश्ते में से पकड़ गाइस, मेरा भाई पकड़ लिया, टाइट से पकड़ लिया गाइस। फिर देखिए कितना पातर हो गया गाइस। इसको सुखाकर अच्छा सो फिर सुखाकर इसको उड़ा देंगे गाइस। अब चलते हैं, कितना जंगल उड़ गया था गाइस। बहुत अच्छा पक्षी है, लेकिन भी अच्छा नहीं है गाइस। आप चल रहे हैं इसे पकड़ने के लिए गाइस। इसको सुखाकर छोड़ देंगे गाइस। चलते हैं गाइस, ने थोड़ा धूप में रख देते हैं गाइस। धूप में रख देंगे तो और ठीक होगा गाइस। दिखाते हैं गाइस, फिर इसको पकड़ लेंगे गाइस। धूप में रख देते हैं गाइस, थोड़ा सूखेगा तभी ये अच्छा डिजाइन होगा गाइस। आप देख सकते हैं गाइस कैसे देखते हैं, थरथरा रहा है। धूप में क्यों रखे हैं, हमें सूख जाएगा फिर उठ जाएगा गाइस, इसलिए इसकी धूप में रहती है। कितना क्यूट लग रहा है इसे, खाना पीना सब देखेंगे गाइस। अभी इतनी देर में यहाँ पर कुछ नहीं हुआ है, इसलिए अभी यहाँ इसको छोड़ देते हैं गाइस। चलते हैं, इसको बाद में देखेंगे गाइस। आप इसको सुखाकर आपको दिखाएंगे गाइस। चलते हैं गाइस, इसको सुखाकर फिर हम उड़ा देंगे गाइस। इसे बहुत सुखाकर उड़ा देंगे गाइस। बहुत मुझे लग रहा है ये बहुत अच्छा से भी नहीं हुआ, सूखा अभी थरथरा रहा है, इसे थरथरा रहा है, इसलिए अभी इसको थोड़ा धूप रख देंगे गाइस। देख सकते हैं गाइस, अभी इसको धूप में रख दिए हैं, हो जाएगा तब इसको उड़ाएंगे गाइस। देखते हैं गाइस, ये बहुत थरथरा रहा है, थोड़ा बहुत थरथरा भी रहा है, इसलिए अभी इसको छोड़ देते हैं गाइस। इसमें मुझे लगा था गाइस, इसे निकाले हैं। आप थोड़ा सूख जाएगा तब इसको रख देंगे, उड़ा देंगे गाइस। मुझे लग रहा है यहाँ पर इसको घुसला लगा देंगे, यहाँ पर घुसला लगा देंगे गाइस, इसको उड़ा देंगे गाइस। थरथरा रहा है, थरथरा भी रहा है, इसलिए मैं इसको उड़ा कर अब फिर इसको उड़ा देंगे गाइस। इसको छोड़ देंगे गाइस, चलते हैं उसे उड़ाते हैं गाइस। सुनिए वहाँ पर हटा ले, जो गाड़ी आ रहा है उठा ले गाइस। इसको हम वहाँ पर रख दिए हैं गाइस, देख सकते हैं गाइस। इसे वहाँ पे रखते हैं धूप में, बहुत धूप है गाइस, इसे यहाँ पे रख दिए हैं। जब सूख जाएगा इसे उड़ाकर घोंसला में रखते हैं गाइस। उस तरफ इसका घोंसला भी है गाइस, उस तरफ इसका घोंसला भी है, वहाँ पर रख देंगे फिर चले आएंगे गाइस। ये बहुत अच्छा लगा देखते हैं, कितना अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा भी लगा देखते हैं, कितना क्यूट भी लग रहा है, बहुत खतरनाक है गाइस। देख सकते हैं ये थोड़ा हवा चल रहा है इसलिए बहुत डरा रहा है, देख सकते हैं, इसलिए थरथरा रहा था, देख सकते हैं थोड़ा थरथरा भी रहा है, देख सकते हैं। सूखेगा तब इसको उड़ा देंगे गाइस, अभी वह छोड़ देते हैं, सूख जाएगा तब उड़ा देंगे गाइस। मुझे लग रहा है ये सूख जाएगा उड़ने लगेगा, इसके अब छोड़ देते हैं गाइस। ऐसा यहीं पर मेरा भाई पकड़ा था सोमनाथ, इसने पकड़ा था गाइस, इसे हम पकड़े थे
इस पे था गाइस, ये तार पर था गाइस, ये तार पर से पकड़े थे गाइस। अभी ठीक है गाइस, बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा थरथरा रहा है, मतलब इसे थोड़ा खाना पीना खिलाकर इसको देख देंगे गाइस। बहुत खतरनाक भी लग रहा है, क्यों फेंक रहा है ऐसे सुंदर। देखते हैं गाइस कितना अच्छा है। मेरा ये दूसरा ब्लॉक है गाइस, लेकिन एक बात बताओ मैं गाइस, ये यहाँ पर मेरा घर नहीं है। यहाँ मैं रहता हूँ कुंवार, यहाँ मेरा घर नहीं है। मेरा घर है यहाँ पंजाब में नहीं है, मेरा घर एक है गाइस बिहार में। गाइस मेरा घर है बिहार में गाइस। बहुत अच्छा है मेरा घर भी। मैं घर कभी नहीं गया था, मुझे कल भी पता लगा है गाइस। बच्चे से मैं यहीं हूँ गाइस, मैं कभी नहीं मेरा घर यहाँ नहीं है, मुझे कल पता चला था गाइस। इसलिए मैं यहाँ इधर रहने को मन नहीं करता है गाइस। मैं घर जाऊँगा तब मेरा दिखाऊँगा गाइस पेंटोला, मेरा गांव का व्यू दिखाऊँगा, वीडियो बनाकर अपलोड करूँगा गाइस। अभी उसको सब छोड़ते हैं गाइस, इसके देखते हैं गाइस। ये सूझ जाएगा, इसको लिख देंगे गाइस। बहुत अभी अच्छा भी लग रहा है, सब छोड़ देते हैं गाइस। मैं छोड़ देते हैं इसको गाइस। अब मैं आपको इसका दूसरा पार्ट दिखाएंगे गाइस। आप देख लिया गाइस, इसका दूसरा पार्ट आप दिखाएंगे गाइस। वो दूसरा पार्ट भी अच्छा होगा गाइस। इसको दिखाएंगे। अभी टाइम नहीं है, जब कहीं भी जा रहा हूँ गाइस, इसलिए टाइम नहीं है। आप चलते हैं गाइस। मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब कर देना गाइस। मैं चलता हूँ गाइस। अब मैं जहाँ जाना चाहता हूँ वहाँ जा रहे हैं गाइस। मेरा एक दोस्त से मिलने जा रहा हूँ गाइस, इसलिए यहाँ पर वीडियो में बंद कर देता हूँ गाइस। और थोड़ा उड़ रहा है गाइस, उड़ रहा थोड़ा। अगला पार्ट में इसको वीडियो छोड़ेंगे गाइस। आज अभी बैठ छोड़ देते हैं गाइस, इसे अगला पार्ट में वीडियो बना देंगे गाइस। इसे छोड़ देते हैं, अगला चलते हैं गाइस। इसे यहाँ पकड़ा था गाइस, देखते हैं यहाँ पड़ा था, यहाँ पे उसका आया था गाइस। सब लोग देखे होंगे। इसे बहुत अच्छा इतना धूप में। आप चलते हैं गाइस, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। आप चलते हैं गाइस, शुरू करते हैं। जय श्री राम, जय श्री राम। लाइक सब्सक्राइब कर देना गाइस। आप चलते हैं।